अगर आप वाइल्ड लाइफ के दीवाने हैं तो आपको ये 5 ऑसी लेजेंड्स के बारे में जानना ही चाहिए। सबसे पहले कैंगारू। ये बहुत ऊंचा कूद सकते हैं और इनकी पूंछ बैलेंस बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है। अगला मिले कोआला से। अक्सर इसे ऑस्ट्रेलिया का टेडी बेयर कहते हैं। ये यूकेलिप्टस के पत्ते खाते हैं और ज्यादातर दिन सोते रहते हैं। फिर आता है डिंगो, ऑस्ट्रेलिया का जंगली कुत्ता। ये शिकारी बहुत स्ट्रांग होते हैं और झुंड में घूमना पसंद करते हैं। तस्मेनियन डेविल को मत भूलना, छोटे लेकिन खतरनाक, इनकी चीख सुनकर तो रूह कांप जाती है। आखिर में वाटर फ्रॉग। इनमें से कुछ मेंढक अपने शरीर में पानी जमा कर सकते हैं ताकि सूखे में जिंदा रह सके। ये कमाल के जानवर ऑस्ट्रेलिया के यूनिक और डाइवर्स वाइल्ड लाइफ को दिखाते हैं। आपका फेवरेट कौन सा है? कमेंट्स में जरूर बताना।